الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم دروسي پڑھ لیجئے اللہ پھر واجب الاحترام قابل صد احترام عزیز و دوستو بھائی روزو سیرت النبی کے حوالے سے آج مذاکرہ سیرت کا ساتواں جز ہے. گزشتہ جز میں ذکر ہوا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ دودھ پینے کا زمانہ اور اس کی تفصیل شق صدر اور اس کی تفصیل گزشتہ جمعہ کچھ گزارشات کی تھی. اختتام پر گزشتہ جمعہ کے آخر میں لے پالک کے مسئلہ کو بھی ذکر کیا تھا اور اسی کے ساتھ کفارت کا مسئلہ ہے. کسی کو بندہ لیتا ہے, عزیز ہو, رشتہ دار ہو, کسی کا بچہ, کسی کی بچی. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے بھتیجے ہیں, بھانجے ہیں, فوت ہو گیا, ان کے والد ذمہ داری پڑ گئی, تو یہ اس کو کہتے ہیں کہ یہ میری ذمہ داری ہے, یعنی یہ میری کفالت میں آ رہا ہے, اس کو کفیل کہتے ہیں. کفالت کا معنی ذمہ داری لینا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں بھی بچپن میں یہ کفالت کا مسئلہ پیش آیا. اس کے مسائل میں نے گزشتہ جمعہ ذکر کیے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اللہ نے ہر شعبے کے لیے رہنمائی رکھی ہے. دودھ پینے کے مسائل, لے پالک کے مسائل, یعنی کفالت کا مسئلہ. بی بی آمنہ سلام اللہ علیہا, ان کے پاس بی بی حلیمہ حضور علیہ السلام کو جب لے کر آئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تقریباً 4 سال تھی. یہ میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ آپ علیہ السلام کو بچپن کے وقت لے کر گئیں, 2 سال کے بعد واپس لائیں, پھر واپس لے گئیں اور پھر تقریباً 4 سال کی عمر میں واپسی ہوئی. سیدہ آمنہ جو حضور علیہ السلام کی والدہ ہیں یہ مدینہ منورہ سے تعلق رکھتی ہیں. حضور کے والد محترم مکے سے ہیں, حضور کی والدہ مدینہ سے, اور شجرے میں بہت قریب ہیں. محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف, محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف, یہ عبد مناف پر جا کر آپ علیہ السلام کا شجرہ ملتا ہے. عبد مناف ساری لڑی میں مرکزی شخصیت ہے. یہ گزشتہ تفصیل ذکر کر چکے ہیں. اسی طرح بی بی آمنہ کا جو شجرہ ہے, حضور علیہ السلام کے شجرے میں جناب عبداللہ سے اگر لیا جائے تو جناب عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف, اگر بی بی آمنہ کا لیا جائے تو بی بی آمنہ بنت وہب بنت عبد مناف, آمنہ بنت وہب بنت عبد مناف. اب عبد مناف میں جا کے دونوں اکٹھے ہو جاتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن کا زمانہ ہے, 4 سال کی عمر ہے. بی بی حلیمہ واپس لائیں, بی بی آمنہ کے پاس گھر میں رہے, تو ننہیال میں مدینہ منورہ جانے کے لیے بی بی آمنہ روانہ ہوئی تو اپنے بیٹے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ساتھ لے کر گئیں. حضور علیہ السلام ساتھ تشریف لے گئے. جانا تھا, 4 سال کی عمر ہے, چھوٹے بچے ہیں, ماں کے ساتھ جائیں گے. اب یہ مدینہ منورہ پہنچے, وہاں مورخین نے لکھا ہے کہ ایک مہینہ ٹھہرے.
और ये वैसे भी पहले भी हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं कि उस वक्त सफ़र आज की गाड़ियों का तो था नहीं, और मीलों मील का सफ़र 450-400 किलोमीटर का फासला, वहाँ तो आम दिन में जाता है तो कई हफ्ते रहना पड़ता है, तो अब तो ननिहाल जा रहे थे, महीना रहे वापसी हुई। वापसी में जनाब बीबी आमिना की मकाम अबवा के मकाम पर वफात हो गई। उस वक्त आप के साथ जो आपकी खादिमा बीबी आमिना की खादिमा, उनका नाम उम्मे ऐमन है, ये उम्मे ऐमन साथ थी, उम्मे ऐमन ये आपकी खादिमा थी घर में, ये आपके साथ थी बीबी आमिना के साथ। बीबी आमिना भी हैं, उम्मे ऐमन भी हैं, आका अलैहि सलाम भी हैं। अब वापसी हुई है तो अबवा के मुकाम पर वफात हो गई, बीबी आमिना की तदफीन भी वही हुई, दफन किया गया, सुपुर्द हो गई। इसका सदमा हुजूर अलैहि सलाम को बहुत रहा, बाद में भी बहुत सदमा इसका रहा। खैर बीबी उम्मे ऐमन हुजूर अलैहि सलाम को लेकर वापस मक्का मुकर्रमा तशरीफ ले आई। अब हुजूर अलैहि सलाम वापस जब तशरीफ लाए तो वापसी पर घर में मक्के में आपके दादा, आपके खानदान में सबसे बड़े जनाब अब्दुल मुत्तलिब वो मौजूद हैं, तो दादा की कफालत में आ गए। दादा अपनी निगरानी में हुजूर अलैहिस्सलाम बीबी ऐमन बहसियत खातून के वो संभाल रही हैं, और बहसियत वालिद के वो सरपरस्ती वो दादा फरमा रहे हैं जनाब अब्दुल मुत्तलिब। यहाँ एक वाक़ा मुअर्रिखीन ने बड़ा अजीब लिखा है कि हुजूर अलैहिस्सलाम के वालिद मोहतरम जनाब अब्दुल मुत्तलिब जनाब अब्दुल्ला, ये तो हुजूर की विलादत से पहले दुनिया से रुखसत हो गए, हुजूर के दादा जनाब अब्दुल मुत्तलिब इनकी मक्का मुकर्रमा में बैतुल्ला शरीफ के साथ एक खास नशिस्त हुआ करती थी। जब ये हरम में जाते थे तो वहां बैठा करते थे। अल्लाह ने इज्जत दी थी, ये पहले भी इब्तिदा में अर्ज कर चुका हूं, ये खानदान खानदानी तौर पर मस्जिद की रखवाली वाला है, हाशिम से ऊपर कुरैश से, कुरैश का पूरा सिलसिला खासकर हाशिम, ये बैतुल्ला और बैतुल्ला की रखवाली पर मामूर है, ये मस्जिद की सारी जिम्मेदारी। तो जाहिर है दूसरे लफ्जों में कहें कि मक्के के मजहबी जिम्मेदारियों में, मजहबी खानदान में, मजहबी घराने में, और जो बड़ी शख्सियत थी वो हुजूर अलैहिस्सलाम के दादा मोहतरम, ये खानदान आबाई पीछे से ही ऐसे ही। बाकी चचा ताया वो मुख्तलिफ जिम्मेदारियों पर मामूर है, पंचायती जिम्मेदारी है, कारोबारी जिम्मेदारी है, जैसा कि अबू सुफियान है उनकी हरबी और जंगी जिम्मेदारी है, ये अपने इलाके में मक्के के अंदर कबीले ने अपने अपने जिम्मेदार मुकर्रर फरमा रखे थे पहले से। हुजूर अलैहिस्सलाम का घराना, ये पानी पिलाना, आब जमजम का मामला, हाजियों की देखभाल, मस्जिद की खिदमत, मस्जिद का मामला, मस्जिद से अल्लाह की आवाज, अल्लाह की तरफ बुलाना, ये सारे मामूर हुजूर अलैहिस्सलाम के ये खानदान में है। हुजूर अलैहिस्सलाम के दादा की एक नशिस्त हुआ करती थी। एक कंदेर नामी एक शख्सियत है जो बाद में मुसलमान हुई, वो कहते हैं कि मैं पहले यहूदी मजहब में था तो मैंने देखा कि मस्जिद हरम में, हरम बैतुल्ला के साथ एक खास जगह बनाई गई, उसमें एक मैंने पूछा कि ये किन की जगह है, यहाँ कौन बैठेंगे, तो बताया कि ये अब्दुल मुत्तलिब की जगह, वो तशरीफ लाएंगे। जनाब अब्दुल मुत्तलिब तशरीफ ले आए, हुजूर अलैहिस्सलाम भी साथ हैं। अब अब्दुल मुत्तलिब की नशिस्त पर, उनकी बैठने की जगह पर किसी को बैठने की इजाज़त नहीं थी, जाहिर है इलाके के बुजुर्ग थे, आज भी ऐसे होता है, जो इलाके का जिम्मेदार है, जो मस्जिद का जिम्मेदार है, जो मरकज़ के जिम्मेदार हैं, जो बुजुर्ग हैं, जो शूरा वाले हैं, जो मुफ्ती साहब हैं, वो आलिम साहब हैं, वो बुजुर्ग हैं, वो शख्सियत हैं, पीर साहब हैं, उनकी अलग जगह होगी तो हर बंदा तो नहीं वहाँ आएगा। तो ये जनाब अब्दुल मुत्तलिब की जो नशिस्त थी ये भी उस वक़्त इज्जत की जगह थी, यहाँ कोई और नहीं बैठता था, सारे आगे बैठ जाते थे, ये तशरीफ लाया करते थे तो ये अपनी जगह पे बैठते थे। इस जगह पर एक ही बच्चा था जो बार बार आगे ऊपर बैठ जाता था, उनका नाम जनाब मोहम्मद है, क्योंकि हुजूर आते हैं तो साथ, अब्दुल मुत्तलिब जब भी आते हैं तो साथ लाते हैं, हर वक्त कंधे में उठाया हुआ, हर वक्त गोद में उठाया हुआ, दादा पोता दोनों। अब पूरे मक्के में कोई और इस
मसनद पर इस जगह पर बैठने की अहलियत नहीं रखता, किसी को इजाजत नहीं है। तो दादा जब बैठने आते हैं तो पोता ऑटोमेटिक साथ है, वो गोद में, दादा नहीं है तो फिर भी हुजूर बैठे हुए हैं। तो इसमें कुछ हजरात को ये मुनासिब नहीं लगा कि बुजुर्गों ने आना होता है, बच्चा बैठ जाता है। तो वहां भी ऐसे ही आज भी होता है, ये वही नक्शा इसलिए खींचा है कि वहां भी ऐसे ही मामला पेश आया कि बच्चा है, ये बैठ गया है। तो ये बात हुई तो जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया कि ये बड़ी वहां अब्दुल मुत्तलिब के अल्फाज का मफहूम है, ये बच्चा बड़ी शान और बड़ी शौकत वाला और बड़ी इज्जत और मुकाम वाला है, इसको मामूली ना समझा जाए। चुनाचे वही हुआ, फिर हुजूर अलैहिस्सलाम को वो मसनद बल्कि उससे भी आला और अरफा मुकाम अल्लाह ने अता फरमाया। ये बचपन के वाकयात में एक वाकया है, हुजूर अलैहिस्सलाम के दादा मोहतरम ने निगरानी फरमाई, तरबियत भी, निगरानी भी, और उनका नाम जनाब अब्दुल मुत्तलिब है और ये भी अल्लाह को प्यारे हो गए। तरतीब समझनी है हमने, हुजूर अलैहिस्सलाम पैदा हुए हैं तो जनाब अब्दुल्ला आपसे पहले दुनिया से चले गए, वालिद हुजूर नहीं, हुजूर जब पैदा हुए तो वालिद नहीं। हुजूर अलैहिस्सलाम बीबी हलीमा के पास गए हैं, दो साल की उम्र में वापस आए तो मक्के का माहौल, वहाँ पर फिजा वायरस था, वापस बीबी हलीमा वापस ले गई। फिर जब वापस आए तो चार साल की उम्र में वापस आए, अब हुजूर की उम्र चार साल है। जब ये हुजूर अलैहिस्सलाम के दादा जनाब अब्दुल मुत्तलिब दुनिया से रुख्सत हुए, वालिदा जब दुनिया से रुख्सत हुई तो उस वक्त हुजूर अलैहिस्सलाम की उम्र छः साल है। अब छः साल की उम्र में बीबी आमना चली गई, वालिदा भी चली गई। फिर जनाब अब्दुल मुत्तलिब की तरबियत में आए तो आपके दादा जनाब अब्दुल मुत्तलिब जब दुनिया से चले गए तो हुजूर की उम्र आठ साल है। भई ये आठ साल तक एक तसलसल समझना है, हुजूर पैदा हुए जनाब अब्दुल्ला नहीं है, हुजूर अलैहिस्सलाम बीबी हलीमा के पास गए, पहली मरतबा वापस आए उम्र दो साल, फिर वापस गए जब मुस्तकिल वापसी हुई तो उम्र चार साल, अपनी वालिदा के साथ मदीना मुनव्वरा गए, वापस हुए तो वालिदा फौत हो गई उम्र छः साल, और जब आपके दादा जनाब अब्दुल मुत्तलिब दुनिया से रुख्सत हुए तो आका करीम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक आठ साल थी। ये हमने तरतीब समझ ली है, मैं इसलिए कहता हूँ रिकॉर्डिंग भी होती है, भी इसमें बहुत सारे साथी फिर आगे आपकी दुआ से, मैं आपको बता दूं बहुत सी खबरें बाद मिलती है, सबक पढ़ाते हैं आगे, सीरत का मजमून पढ़ाया जाता है तो इसको भी देख लिया जाता है कि पीछे बहुत सारे मुताला हुआ वो होता है, तो ये 20 मिनट की तकरीर सुन के मुफ्त सब कुछ अल्लाह पाक हलवा दे देते हैं। तो ये एक तरतीब मैंने रखी है, दो साल, चार साल, छः साल और आठ साल। अब हुजूर के दादा दुनिया से रुख्सत हो गए, आपकी उम्र आठ साल थी। अब उसके बाद हुजूर अलैहिस्सलाम तरबियत में आ गए आपके चचा जनाब अबू तालिब के, ये अबू तालिब हुजूर के सगे चचा है, यानी हकीकी भाई है, ऐनी भाई है। अब ऐनी वो होता है हमारे मीरास में, विरासत में, फिकह के अब मजमून में कुछ टर्म इस्तेमाल होती हैं, उनमें एक टर्म इस्तेमाल होती है ऐनी, खीफी, अल्लाती। ये हम जब विरासत की तकसीम करते हैं दारुल इफ्ता में तो उस वक़्त ये हमारा एक इस्तेला इस्तेमाल होती है। ऐनी कहते हैं जिसमें माँ भी बाप भी दोनों एक हों, ऐनी लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, ऐनी बेटा है, ये मेरा ऐनी भाई है। अरब में इसका आम रिवाज था, ये मेरा ऐनी भाई है, यानी माँ बाप में दोनों के माँ बाप एक है। दूसरी टर्म इस्तेमाल होती है, ये मेरा अल्लाती भाई है, यानी बाप एक है माँ दो हैं, माँ दो हैं लेकिन बाप शरीक है, मेरा बाप और इसका बाप एक ही, माँ हमारी जुदा जुदा, मेरी और माँ है, इनकी वालदा और है। एक होता है ये खीफी भाई, ये तीसरी टर्म है, इसमें माँ बराबर है, वालिद जुदा जुदा होते कि मेरा माँ शरीक है, दोनों एक भाई और है, एक ही घर में रह रहे हैं, वालिद और पहले निकाह किया हुआ तो उसका बेटा भी साथ रहता है, माँ के साथ है, अब माँ का हिस्सा तकसीम करना है तो किसको तकसीम होगा, ये एक टर्म इस्तेमाल होती है। वहाँ एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है ऐनी, जो सगा है वालिद से भी और वालिदा से भी, ये जनाब अबू तालिब थे
और वो अब्दुल मुत्तलिब के बेटे भी हैं, अब वो घर में भी रहते हैं, अब देखभाल घर की आपकी ख्याल आपका सारा ये अबू तालिब के जिम्मे आ गया है। लेकिन यहाँ जो एक अहम बात है वो समझनी है, वो ये है कि हुजूर अलैहिस्सलाम के एक ताया हैं, उनका नाम है जुबैर, आपके ताया हैं अबू तालिब के बड़े भाई, उनका नाम है जुबैर, ये सबसे बड़े बेटे हैं अब्दुल मुत्तलिब के, ये इलाके के मक्के के पंचायती थे और बहुत बड़े कारोबारी थे। ये जो ताजरों का निज़ाम, तिजारत का कारोबारी निज़ाम, ये जो काफिलों का आना काफिलों का निकलना और कारोबारी माल का बिकना, ये सारा जनाब जुबैर का कंट्रोल था। और ये खर्चे का पूरा मामला तरबियत में अखराजात की जिम्मेदारी ये जनाब जुबैर के हवाले हो गई, क्योंकि पहले तो दादा खुद दे रहे हैं, दादा मौजूद हैं, जब हुजूर अलैहिस्सलाम के दादा फौत हो गए तो फिर आपके खर्चे में आपकी कफालत आपके ताया आपके जुबैर ने, आपके ताया जुबैर ने फरमाई, और एक घर में रखवाली वो आपके चचा अबू तालिब ने फरमाई, खर्चा जुबैर का था। ये इल्मी दरमियान में एक बारीक नुकता है, आम तौर पर इसकी मुतारफ नहीं होता, ये भी मालूम नहीं है कि आपके ताया का नाम जुबैर भी था। तो आपके ताया जुबैर हैं, उन्होंने सारी तरतीब बनाई, खर्चा उन्होंने फरमाया, क्योंकि मालदार वो थे, कारोबारी वो थे, अल्लाह ने उनको पंचायती मामले में भी इज्जत फरमा रखी थी, अल्लाह ने उनको कारोबार में भी इज्जत थी, और बाहर के काफिले भी खरीदते जाते भी, और अबू तालिब गोया अब्दुल मुत्तलिब के बाद आपका सारा निज़ाम और कारोबारी पूरा निज़ाम वो जनाब जुबैर के हवाले था। तो जनाब जुबैर के खर्चे पर पूरा खानदान चल रहा था और उन्हीं के खर्चे पर ये घर का पूरा खर्चा चल रहा था। ये दरमियान में इसलिए इशारा कर दिया, इसकी जरूरत क्यों पेश आई, जरूरत ये पेश आती है कि जब हम तारीख पढ़ते हैं तो वहाँ एक बात सामने आती है कि अबू तालिब की बकरियाँ थी, वो बकरियाँ चराते थे, घर के हालात कमज़ोर थे। सवाल यह है कि जब घर के हालात कमज़ोर थे तो फिर ये तरबियत कैसे हो रही है, ये तो हालात बहुत टाइट हो गए। और फिर दूसरी इसकी शहादत एक और जगह से भी मिलती है, एक वजनी है ये बात, एक और वजनी शहादत मिलती है, वो ये है कि जनाब अबू तालिब के अपने बेटे का नाम अली है, अबू तालिब के अपने बेटे एक बेटे हैं उनका नाम अली है, एक उनके बेटे हैं उनका नाम अकील है, एक बेटे हैं उनका नाम जाफर है, ये अली के भाई हैं, अली भी अकील भी और जाफर भी, ये अली के भाइयों में से। जब हुजूर अलैहिस्सलाम अपने कारोबार को संभाल लिया और आप जब कारोबार में आ गए तो फिर अबू तालिब के छोटे बेटे को अपनी कफालत में ले लिया, उनका नाम जनाब अली है, क्योंकि अबू तालिब के हालात टाइट थे, फिर अली को अपने खाते में ले लिया। पहले बचपन में अबू तालिब ने अपने पास रखा, कफालत फरमाई और खर्चा जुबैर फरमा रहे हैं, और जब आप अलैहिस्सलाम ने अपने कारोबार को शुरू किया तो अबू तालिब के बेटे अली को अपने पास ले लिया। ये पूरी तफसील थी कफालत की, जनाब जुबैर आपके ताया थे, इसकी तफसील मैंने अर्ज कर दी। कफालत में यहाँ मसला एक जिक्र कर रहे हैं और बात ख़त्म हो रही है, मैं गुज़िश्ता मरतबा जुमा भी इसको तफसील से जिक्र कर चुका हूँ, उसके पीछे जुमे भी जिक्र कर चुका हूँ। कफालत में जो अहम मसला है, एक तो होता है ना लेपालक का मसला, मुतबन्ना उसको हम कहते हैं, मुतबन्ना का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, ये मैं ख़ास कर इसलिए इस्तेमाल करता हूँ कि जो सुनने वाले होते हैं वो देखने वाले वो फिर वो सैकड़ों में हैं, वो फिर लफ्ज़ जब इस्तेमाल हो जाए तो उनके लिए बहुत आसानी हो जाती है। हम एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं मुतबन्ना, फ़िक्ह में एक लफ्ज़ मुतबन्ना का माना मुँह बोला पुत्र, मैंने लेपालक मुँह बोला बेटा, उसके लफ्ज़ के लिए लफ्ज़ जो फ़िक्ह इस्तेमाल होता है वो मुतबन्ना है। तो मुतबन्ना के मसाइल पिछले जुमे जिक्र हुए थे, उसमें एक मैंने इश्काल किया था, इन्होंने ही सवाल किया था, मैंने जवाब भी दिया था, और सवाल ये था कि अगर किसी का बेटा बच्चा लेपालक ले लिया जाए और फिर उसको अगर नादरा में अपने नाम लगवा लिया जाए तो फिर तो बेटा बन जाएगा। तो मैंने कहा था कि बेटा उसी का रहेगा जिसका बेटा है, ये फिर भी वो चाहे नादरा में नाम लिखवाएं चाहे कुछ भी करें, ये विरासत में उसी का विरासत उसी से मिलेगी जिसने जिसके यहाँ ये पैदा हुआ है, जिसने पाला है उससे विरासत, नाम लिखवाने से बाप नहीं बनता। फिर हमने ये भी सवाल किया था कि ज़रूरत तो पड़ती है, तो फिर मैंने कहा था कि उसका हल है कि वालिद, लफ्ज़ वालिद इसकी बजाय गार्डियन लिखवा दिया जाए कि मैं सरपरस्त हूँ, वो आसान हो जाएगा काम उसका। फिर ये भी मैंने अर्ज किया था कि जो मैं इसलिए मैं दोहरा रहा हूँ सारी बातें कि रिकॉर्डिंग भी जा जाए और फिर अगले जुमे हमें आगे निकलना है, सफ़र शुरू करना है आगे, हुजूर अलैहिस्सलाम का आगे कारोबारी सफ़र है, हम आगे जा रहे हैं, बचपन के 8 साल के वाक़ियात हम पूरे कर चुके। और फिर हमने ये भी अर्ज़ किया था कि जिस घर में ये पैदा होगा
यहां या तो माँ दूध पिला दे तो फिर तो रजाई बहन भाई सारे बन जाएंगे, और अगर एक बच्चा ले लिया, बेटी ले ली, मेरे बेटे ही बेटे, एक बेटी ले ली, मेरी बेटियां ही बेटियां, एक बेटा ले लिया, तो ये जो साथ पलने वाली बहने भाई हैं ये असल नहीं है, हकीकी नहीं है, सगे नहीं है। क्योंकि सगा होने के लिए दो ताल्लुक होते हैं, या फिर सगा हकीकी रिश्ता हो माँ बाप का, या दूध पीने का निस्बत और दूध पीने का रिश्ता हो। ना यहाँ दूध पीने का बना ना हकीकी बना, जो साथ पलने वाले बहन भाई होंगे ये असल नहीं होंगे। अगर आपस में निकाह करना चाहें तो निकाह हो जाए, क्योंकि असल है ही नहीं। कफालत में एक मसला हम जहन में रखना जरूरी है। होता है ऐसे है कि भाई फोत हो गया, भतीजे अपने पास आ गए, निगरानी आ गई, भाई बहन फोत हो गई, बच्चियां भांजी अपने पास आ गई, ये बहुत नाजुक तरीन मरहला है कि उनके माल में किसी किस्म का कोई गबन ना होने पाए। बात वाला हो, यतीमों को उनका माल दे दो, ये कुरान ने कहा, वलाबीता बिकये, उनका माल मिलने ना पाए, गड़बड़ कोई नहीं, खैर है घर में रह रहे हैं, कोई बात नहीं, मैं हूं ना, नहीं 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 नहीं, भतीजे का माल अलग रखो, उसका पूरा ख्याल करो, अमानत है, अपनी तरफ से जो देना है वो नेकी करो, लेकिन उसके माल को मिक्स ना होने देना, उसको खराब ना होने देना। वला ताकुलू अमवालकुम इला अमवालिकुम, अमवालहुम इला अमवालिकुम, अपना माल समझ के इस्तेमाल ना करना। इसलिए अगर कफालत का वक्त मिल जाए, मौका मिल जाए कि मैं किसी बच्चे को ले लूं, अगर वो नापालक होगा तो फिर उसके मसाइल वो हैं जो मैंने जिक्र कर दिए, और अगर वो रिश्तेदारों में है, कफालत में है, तो फिर बहुत नाजुक मरहला है, उसकी एक एक चीज को अलग अलग संभालना, बतौर अमानत के इस्तेमाल करना, उसके लिए अगर कारोबार किया तो उसकी पूरी देखभाल करना, उसकी तरबियत के साथ साथ, उसकी शख्सियत को निखारने के साथ साथ, कुरान ने उसके माल के पूरे तहफ्फुज का हुक्म दिया है। आखिरी जुमला, ये मेरी फैमिली में कल एक मसला बन गया, परेशानी है, वो मैं जुमला अर्ज कर दूं। ये जो यतीम के माल की कफालत कुरान ने बयान की है, ये मैं पूरे रिकॉर्डिंग कराऊंगा एक वक्त में इंशाल्लाह, इसके बाद करूंगा दूसरी शादी, आजकल मुल्क का बड़ा मसला बना हुआ। ये सूरतुन निसा में, सूरतुन निसा बकरा खत्म होती है, सूरतुन निसा के पहले रुकू में चौथे सिपारे का आखिरी पौ बनता है। इसमें पूरा एक रुकू है, एक सफ़ा और दो सतरें इधर से, चार सतरें उधर से, चार तकरीबन सवा सफ़ा बनता है। 16 लाइन का अगर कुरान पाक हो तो ये तकरीबन सफ़ा सफ़ा सवा डेढ़ सफ़ा बनता है। ये पूरे डेढ़ सफ़े का एक रुकू है। उस रुकू में मैंने जो गिनती की, गालिबन तकरीबन 25 हुक्म हैं। एक रुकू में कितने हुक्म हैं? तकरीबन 25 हुक्म हैं। उनमें एक हुक्म है कि अगर तुम्हें मौका मिल जाए तो दूसरी शादी कर लो। अब एक वाला तो सबको याद आ रहा है और 24 किसी को याद नहीं है। अगर किसी को दूसरी का शौक पड़ जाए तो पहले 24 को पूरा करने की भी फिक्र कर ले, तो फिर इसको भी ख्याल कर लिया जाएगा। अल्लाह ताला अमल की तौफीक नसीब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, असलामु अलैकुम नाज़िम, वक़्त मेज़बान ज़ुल्फ़िकार शोभा, आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज़ कसूर। मैं इस वक्त जामिया मुझे पैराडाइज सर्कल रोड फीचर मार्केट कसूर में मौजूद हूँ, जहाँ पर जलकसूर के फेमस मज़हबी स्कॉलर मुतख़स्सिस जामिया शफिया लाहौर मोहतरम दारियाबी सफियान कसूर मुफ्ती मोहम्मद सफियान ने खुतबा जुमतुल मुबारक के मौका पर खूबसूरत बयान किया। इस मौके पर नमाजियों की भी कसी तादाद मौजूद थी। इंशाल्लाह बशर्ते ज़िंदगी नेक्स्ट प्रोग्राम में हाजिर खिदमत होऊंगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलेगा, और अपनी बहुत से दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।